के 3 ऐसे हादसे जिन्हें देखकर आप भी दंग रह जाएंगे और लास्ट वाला तो और भी भयानक, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। तो नंबर 3 पे आता है ये प्रीत 6049 ट्रैक्टर, जहां पर ये भाई टोचन टूर्नामेंट कर रहे होते हैं। तभी ट्रैक्टर पे ज्यादा ओवरलोड होने के कारण और सही ग्रिप ना मिलने की वजह से ट्रैक्टर बीच में से ही टूट जाता है। हालांकि ड्राइवर बाल बाल बच जाता है। भाई नंबर 2 पे आता है ये महिंद्रा 405 ट्रैक्टर, जहां पर इन भाई साहब ने ट्रैक्टर को स्टंट करने के चक्कर में ट्रैक्टर को ही पलटा देते हैं और पलटने के बाद भी भाई का खुरपात गया नहीं और ट्रैक्टर को फुल स्पीड में हाईवे पर दौड़ाते हैं। वहीं भाई लास्ट में आता है ये हैरान कर देने वाला एक्सीडेंट, जहां पर ये भाई अपने स्वराज से 2 और ट्रैक्टरों को ट्रॉली में लाद कर जा रहे होते हैं। तभी बैलेंस बिगड़ने की वजह से ट्रॉलीज एक दूसरे के ऊपर ही आ जाते हैं। इस एक्सीडेंट में भाई का भारी नुकसान हो गया होगा।